two Yes, products, ma'am. yeah, two products are there, S and L. So 18,000. How did you calculate this 18,000? For one unit, 2 kgs are required. So what for 9,000 units? So answer will be 18,000. Similarly, you have to calculate for L. See, L. 1 kg is required for one unit. So what about for 9,000 units? Cross multiplication will give you 9,000 kgs. Okay, SQ has been found out. What is SP? For S, it is 2 per kg, and for L, it is 6 per kg, already given. 2 and 6 already given. What is actual quantity? For S, it is 19,000, and for L, it is 10,000. 19 and 10,000. Okay. And what is actual price? Also given directly. 2.20 for S, 5.60 for L. You just have to copy down. And as soon as you find out all the four items, SQ, SP, AQ, AP, you now can apply the formulas. But how to apply the formula? Write down formula only once. That material cost variances is equals to SQ into SP minus AQ into AP. Now what you will do? First you will apply for S, and then same you will apply for L. Only values have then to be, will be then put up. Okay, this way you need to do S and L. Okay, so do it. Should I make it for you? What is S? Come on, tell me. Standard quantity. Kitna standard quantity? 18,000. 18,000. Yes. Into standard price? Into 2. Very good. And into actual quantity? Minus 19,000 into 2.20. Very good. Into 2.20. Actual price is 2.20. 18,000 into 2. Tell me the first bracket's answer. 18,000 into 6,000. Sorry, 36,000. Okay. 36,000. 36,000. And this one. This is phone number 24. Hmm? Okay. Now tell me, 19,000 into 2.20. 41,800. Very good. So answer will be adverse, because answer comes in negative. At actual cost is more than standard. And what is the answer? 36,000 minus 41,800. 5,800. 5,800 adverse. Okay. Similarly, you have to do it for L. Do it and let me know the answer directly. I will write down the answer, but you need to solve it. Solve it and let me know. It should be 9,000 into 6 in the one bracket. In minus, in the another bracket, you will write 10,000 into 5.60. Solve both the brackets and give me the answer. Yeah, tell me the answer of L, labor material cost variances. $2,000 adverse. Yes, ma'am. 2,000 what? Adverse. Yes, ma'am. Okay. Okay. So now you have to do it for price. S. I will do S and you are going to do it for L. Price means 2 minus 2.20 into actual quantity 19,000. So here you will write 2 minus 2.20 into actual quantity. Kitna tha? I forgot.
What was actual quantity? 19,000. 19,000. Very good. So 2 minus 2.20 is how much? 0.20, right? So multiplied with 19,000 will give you the answer. 3,800. Okay. हाँ, अभी आया 0.20 into 19,000. हाँ, फिर से बताइए एक बार. 3,800. क्या एडवर्स है? वेरी गुड. अब ऐसे ही आप एल का आंसर निकालेंगे. सेम आप एल का आंसर निकाल के मुझे बताइए. ये रही टेबल जिसमें हम लोगों ने मटेरियल की इंफॉर्मेशन निकाली है. 6 minus 5.60 into 10,000 करना पड़ेगा तो आपका आंसर मिल जाएगा. वेरी गुड. सो 4,000 व्हाट? फेवरेबल. फेवरेबल. वेरी गुड. फेवरेबल ही होगा ना. ये देखो स्टैंडर्ड रेट ज्यादा है और एक्चुअल स्टैंडर्ड प्राइस ज्यादा है और एक्चुअल प्राइस कम है तो यहाँ से ही पता लग रहा है कि फेवरेबल आएगा. ठीक है. अब हम निकालेंगे मटेरियल यूसेज. यूसेज की एस की फॉर्मूला पहले, मतलब फॉर्मूला तो एक ही बार लिखनी है, लगाना पहले एस के लिए. तो स्टैंडर्ड क्वांटिटी कितनी है? 18,000 माइनस एक्चुअल क्वांटिटी है 19,000. 18,000 माइनस 19,000 इंटू टू, स्टैंडर्ड प्राइस इंटू टू है. सो 18 माइनस 19 इज 1,000. ये होगा 1,000 इंटू टू. तो आपका आंसर क्या आया? 2,000. क्या एडवर्स की फेवरेबल? एडवर्स. एडवर्स. जैसे आपने एस का निकाला वैसे ही आप एल का निकालेंगे. टेबल को देखिए जो आपने ऑलरेडी बनाई हुई है. स्टैंडर्ड क्वांटिटी 9,000 माइनस 10,000 इनटू 6. मैम 5,600 एडवर्स आ रहा है. आर यू श्योर? आई डाउट बिकॉज़ 9,000 माइनस 10,000 तो 1,000 होता है डिफरेंस. मैम 6,000 आ रहा है. हाँ देखो बच्चा यहाँ से ही पता लग रहा है ना. ये देखो 9,000 स्टैंडर्ड क्वांटिटी माइनस एक्चुअल क्वांटिटी 10,000 तो 9 माइनस 10 इज 1,000. 1,000 into 6 rupees. So 6,000 I got. Ma'am, वो actually, ma'am, वो actually मैंने actual price ले लिया standard price. नहीं standard price. Formula पे ध्यान दो ना. ये देखो ये है ना formula. Yes ma'am. 6,000 क्या आएगा? Favorable है क्या? Adverse. Adverse. Very good. हो गया आपका sum finish. बस आपको verify करना है answer को. चलो कम ऑन वेरीफाई करो आंसर्स को और मुझे बताओ. आई एम गिविंग यू 2 मिनट्स. दोनों जैसे लेबर वेरिएंसेस को वेरीफाई किया था ना वैसे एस और एल का अलग अलग वेरिफिकेशन मटेरियल के लिए करना पड़ेगा. डू इट. आई एम गिविंग यू 2 मिनट्स. या वेरीफाई किया आंसर्स को? यस मैम. या वेरिफिकेशन आया एस और एल दोनों का आया? हाँ मैम. ओके. सो हम कल कंटिन्यू करते हैं ये चैप्टर. मैं कल फिनिश कर दूंगी. 2-3 सम्स हम और करेंगे मटेरियल और लेबर मिक्स के एंड देन मैं आपको 2-3 सम्स होमवर्क दे दूंगी एंड देन वी विल बी डन. ऐसे ही है सम्स. अभी इसमें कुछ इतना डिफरेंस नहीं है बट स्टिल मुझे लग रहा था एक और दो दिन हम प्रैक्टिस करें, मतलब एक दो सम्स और. सो हम कल का दिन यही लेते हैं एंड देन फ्रॉम द नेक्स्ट डे वी विल बिगिन विथ आवर न्यू चैप्टर एंड इट वुड बी लास्ट वन बजेटिंग और रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग जिसमें दो चीजें हैं बजेटिंग एंड इकोनॉमिक वैल्यू एडिंग. ठीक है तो वो हम नेक्स्ट लेक्चर्स में कर लेंगे. ठीक है. ओके. वी कैन वाइंड अप फॉर द डे नाउ. ओके. सो यू ऑल डू इट. प्रैक्टिस कीजिए. कल मैं आपको होमवर्क भी दे दूंगी
या अभी बोलो तो मैं आपको एक एटलीस्ट एक फॉर्म होमवर्क में दे सकती हूँ, एटलीस्ट एक आप अभी ले लीजिए सो दैट. हाँ ये वाला सम होमवर्क में ले लो. देखो द 26th सम स्टैंडर्ड कॉस्ट कार्ड फॉर प्रोडक्ट शोज द फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन. मटेरियल कॉस्ट दिया हुआ है 2 kg फॉर अ प्रोडक्ट. अ प्रोडक्ट मीन्स वन यूनिट के लिए 2 kg है तो कितने यूनिट्स बना रहे हो आप एक्चुअली 8000. सेम कोई डिफरेंस नहीं है तो मटेरियल कॉस्ट 2 kg इंटू 8000 करोगे तो आपको मिल जाएगा 16000 kg स्टैंडर्ड क्वान्टिटी इंटू 2.5 पर kg ऑलरेडी दिया हुआ है. वेजेस 2 hours फॉर वन प्रोडक्ट सो वॉट विल बी फॉर 8000 units. सो 8000 इंटू 2 hours मतलब 16000 hours इंटू 50 paisa. पी मतलब पैसा, मतलब ये 50 paisa मतलब कैसे लिखेंगे हम लोग 0.50 पर आवर. 50 paisa मतलब 0.50. प्लीज ध्यान दीजिए इट इज 0.50 नॉट 50 rupees पर आवर. ओके इट इज 0.50 पर आवर. नहीं समझ में आए तो फिर से रिकॉर्डिंग ऑन कीजिएगा. रिकॉर्ड कर ही रही मैं लेक्चर. ओके द एक्चुअल विल बी विल व्हिच हैव इमर्ज्ड फ्रॉम द बिजनेस ऑपरेशंस आर एज फॉलोस. प्रोडक्शन एक्चुअली कितनी हुई है 8000. 8000 के लिए आपको मटेरियल कितना लग रहा है 16500 kg एट द रेट 2.40 पर kg. ये करेक्ट है, ये करेक्ट इन्फॉर्मेशन है एज इट इज. आपको कॉपी पेस्ट करनी है एक्चुअल क्वान्टिटी एक्चुअल प्राइस. नीचे दिया हुआ है एक्चुअल आवर्स एक्चुअल रेट. प्लीज ध्यान देना एक्चुअल रेट कितना दिया हुआ है 40 paisa. तो जब 40 paisa है तो हम कैसे लिखेंगे उसको 0.40 पर आवर. वेरी गुड. सो दिस इज हाउ यू हैव टू डू. सेम सम है स्टैंडर्ड क्वांटिटी और स्टैंडर्ड आवर्स निकालते समय आपको क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करनी है 8000 के साथ. ठीक है सो आप ये होमवर्क कर सकते हैं 26th सम. यस मैम. ओके यस मैम. दिस इज योर होमवर्क एंड रेस्ट अगर मुझे करवाना होगा तो मैं आपको एक दो सम्स कल और करवाती हूँ. ठीक है जैसे हम कल ये एक कर लेंगे 28th कल कर लेंगे और ये मुझे करवाना है 30 sum करवाना है और एक ऊपर गया था मुझे याद है वो सम वो भी मुझे करवाना पड़ेगा तो ये 37th करवाना है ऑफकोर्स. तो मतलब 2-3 sums हैं जो मुझे करवाने हैं वो कल हम कर लेंगे. ठीक है सो नाउ वी विल वाइंड अप. ओके देन आप होमवर्क कर लेना 26th sum होमवर्क है एंड देन वी विल मीट टुमारो. ओके बाय एवरीबॉडी टेक केयर. बाय मैम.